नाजुक होती है ना लड़कियां। चूड़ी टूट जाए तो पूरा घर सर पर उठा लेती है, लेकिन अगर दिल टूट जाए तो सामने बैठी माँ को भी पता नहीं चलने देती। जरा सा हाथ कट जाए तो पूरा घर इकट्ठा कर लेती हैं, और मन अंदर से परेशान हो तो उफ तक नहीं करती। अगर अपनी पसंद का सूट ना मिले तो त्योहार तक नहीं मनाती, और एक नापसंद इंसान के साथ माँ बाप की खुशी के लिए पूरी जिंदगी गुजार लेती हैं। लड़कियां कहती है कि हम लड़कों के पास फीलिंग्स नहीं होती। सोसाइटी कहती है कि हम लड़कों को रोने की इजाजत नहीं होती। माँ बाप कहते हैं कि हम लड़कों को हमेशा स्ट्रांग रहना चाहिए। बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि लड़के कभी उदास नहीं होते। और हम लड़के कहना चाहते हैं